अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, माशाल्लाह गां सा गिना है ते ये देखो माशाल्लाह गां है और बहुत प्यारी गां है। असील गां है भाई, कुछ भी नहीं आती। ये तो प्यार करेंगे और इनको ऐसा करेंगे अंदर इनको बजाने ऐसा अंदर। हाँ भाई, इधर आ जाओ, इधर इधर। ये जी साड़ी बच्ची है जी, ये गां दी। हुण इनको बधाने हैं जी इत्थां। जी दोस्तों, माशाल्लाह नाल गां साडी आ गई है और एक गां भाई गिदी खड़ी है, एक बच्चा है पिया, बाकी एक मांझी गिननी है। लाइक करो, कमेंट करो, दुआ में याद रखो। माशाल्लाह नाल सारे मुर्गियां भी। ये देखो बकरे खा पी के बैठन थे, इंजॉय की पैन। दोस्तों लाइक करो, कमेंट करो, दुआ में याद रखो। अल्लाह हाफ़िज़।